दोस्तों, एक भिखारी रोड के किनारे बैठकर भीख मांग रहा था। तभी एक कुत्ते का नजर उस भिखारी पे पड़ती है। फिर दोस्तों, ये मासूम कुत्ता एक पानी के बोतल को उठाकर उस भिखारी को दे देता है। लेकिन दोस्तों, ये भिखारी उस पानी के बोतल को फेंक देता है और वो मासूम कुत्ता वहाँ से चला जाता है। फिर दोस्तों, एक आदमी आकर उस भिखारी को भीख में पैसा देता है। दोस्तों, भिखारी फिर अपने छुपाए हुए हाथ से उस पैसे को अपने जेब के अंदर डाल लेता है। ऐसा भिखारी को करते हुए उस मासूम कुत्ते ने देख लिया। फिर दोस्तों, ये कुत्ता भागते भागते आता है और उस भिखारी से पैसे छीन लेता है और वो पैसे जाकर उस आदमी को दे देता है जिसने उस भिखारी को भीख में दिया था। दोस्तों, ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर रखें।